माफ़ करो बिजली बिल माफ़ करो। तुमने वादा किया था, चुनाव में वादा किया था हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। मेरा बिजली बिल माफ़ करो, माफ़ करो, माफ़ करो। माफ़ करो मेरा बिजली बिल माफ़ करो, हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे, नहीं छोड़ेंगे खांसीवाल, नहीं छोड़ेंगे, नहीं छोड़ेंगे। मेरा बिजली बिल माफ़ करो, माफ़ करो। भागो यहाँ से भागो, लगता है पंजाब की जनता हमको छोड़ेगी नहीं, मार डालेगी बिना बिजली माफ़ किए, अब छोड़ेगी नहीं। भागो भागो। पकड़ो पकड़ो, कहीं भाग नहीं जाए। पकड़ो पकड़ो, इसको छोड़ना नहीं है। पकड़ो, ये भाग रहा है। पकड़ो पकड़ो। ये खांसीवाल झूठा है, खांसीवाल झूठा है, झूठा वादा करता है, वादा करके बिजली माफ़ नहीं करता है। पकड़ो पकड़ो, इसको पकड़ो, इसको बिजली माफ़ कराओ, माफ़ कराओ, माफ़ करो। नहीं छोड़ेंगे नहीं तुमको, छोड़ेंगे नहीं, छोड़ेंगे नहीं। बहुत कह रहा था हम तो सबका बिजली माफ़ कर दें, सरकार बनते ही बिजली माफ़ कर दें, सरकार बने। इतने दिन हो गए हमें बिजली माफ़ नहीं किया, और कहता है हर महिलाओं के खाते में 1000 रुपया महीना देंगे। कुछ नहीं दे, ये झूठा है, झूठा है, झूठा है, केजरीवाल झूठा है। खांसीवाल, क्या हाल चाल है? बहुत परेशान नजर आ रहे हो, काहे भाग रहे हो खांसीवाल? क्या बताएं दादाजी, हम तो बड़ी बुरी तरह से फंस गए हैं। पंजाब वाले हमको दौड़ा दौड़ा के मारने आ रहे हैं। अब क्या बताएं, कैसे बचें इन पंजाब वालों से, कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। क्या हो गया भाई खांसीवाल? तुम तो बहुत उछल कूद मचा रहे थे कि दिल्लियों में सरकार बना लिए, पंजाब में भी सरकार बना लिए, लेकिन अब कौन सी परेशानी पैदा हो गई कि तुम भाग रहे हो पंजाब से? तो लोग, पंजाब के लोग तुमको दौड़ा रहे हैं। तुम तो कह रहे थे कि पंजाब वाले हमारे बहुत अच्छे हैं, तुमने बहुत सारे वादे किए थे पंजाब वालों के लिए। सही कह रहे हैं दादाजी, हमने तो भी पंजाब के लिए बहुत सारे वादा किए थे, लेकिन क्या बताएं, सारा प्लानिंग फेल होता नज़र आ रहा है। प्लानिंग किए थे कि मोदी जी से पैसा मांगेंगे, मोदी जी पैसा दे देंगे और सारा हम अपना स्कीम, सारा वादा पूरा कर देंगे। मोदी जी पैसे नहीं दे रहे हैं और इधर जो है पंजाब की जनता मुझे दौड़ा दौड़ा के मारने के लिए दौड़ा रही है कि मेरा वादा पूरा करो, मेरा वादा पूरा करो, बिजली बिल माफ़ करो, बिजली बिल माफ़ करो चिल्ला रही है। और उधर जो है बिजली संकट पैदा हो गया है, बिजली आ ही नहीं रहा है। और माफ़ करने की तो बातें छोड़िए, कोयला संकट पैदा हो गया, कोयला नहीं तो बिजली नहीं। देख रहे हैं पंजाब वाले हमें दौड़ा दौड़ा के मारेंगे, इसीलिए मैं भागते भागते आ रहा हूँ दादाजी। कोई उपाय बताइए दादाजी। अब आया ना ऊँट पहाड़ के नीचे, फ्री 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 सब कुछ फ्री दे रहे थे। अरे तुम्हारा नाम खांसीवाल से बदल के फ्रीवाल रख देना चाहिए। चुनाव आते ही तुम फ्री का सपना जनता को दिखाना शुरू कर देते हो। अब सपना पूरा करने की बारी आती हो तो भाग भाग के छुप जाते हो, झूठा झूठा दिलासा देते हो। तुम्हारा ये पुरानी आदत है, इसमें कहने वाली बात क्या है? तुम तो हम एक नंबर के झूठे निकले, जनता कितना भरोसा करे तुम्हारे ऊपर। तुम तो एक नंबर के निकम्मे हो ही, और सबके नियत पे शक उठाते हो। अब मोदी जी काहे पैसा दे? वादा तुमने किया है तो तुम पैसा दोगे कि मोदी जी देंगे? वो तो हम नहीं जान रहे थे कि दिल्ली की जैसे जनता है वैसे पंजाब की भी जनता होगी। वहाँ फ्री फ्री का सपना देखा है, हमारी सरकार बन गई। वही सपना पंजाब में देखा है फ्री फ्री का, वो भी सरकार बन गई। लेकिन ये नहीं जानते कि पंजाब वाले हमें दौड़ा दौड़ा कर पीटेंगे। अब तो समझ में आ गया है, अब पंजाब जाने लायक भी नहीं बचा हूँ। वादा पूरा करूँ या तो पीट जाऊँ। अब वादा करने के पहले मैं पंजाब जा नहीं सकता हूँ, वहाँ की जनता दौड़ा रही है हमको। कुछ उपाय बताइए दादाजी, किसी तरह से हम भी बच जाए, हमारा भी रोजी रोटी चलता रहे, नहीं तो बहुत बड़ी बेइज्जती हो जाएगी दादाजी। देखो फर्जीवाल और फ्रीवाल या खांसीवाल, तुमको जो भी कहा जाए सब सही, क्योंकि तुम हो ही एक नंबर के झूठे हो। इसीलिए झूठाई छोड़ो और पंजाब की जनता के साथ बैठ के बात करो कि मैंने गलती कर दिया वादा करके। इस समय मेरे खजाने में पैसा है नहीं, पैसा होगा तो हम आप लोगों के सारे वादा पूरा करेंगे। आप लोग मेरा सहयोग करिए, अच्छे से सरकार चलाइए, और आने वाले दिनों में सरकार जब अच्छी स्थिति में होगी तो सभी लोगों के
सारे बिजली बिल, सारे कर्जे माफ़ करने का वादा हम करते हैं और सरकार चलती रहेगी और तुम अच्छे से अपना रोजी रोटी चलाते रहोगे और राजनीति करते रहोगे। हाँ दादाजी, लगता है यही एक उपाय है कि अपनी सच्चाई हम बता दें और पंजाब के लोगों को हम गुमराह नहीं कर पाएंगे लंबे समय तक। अगर ज़्यादा समय तक गुमराह करेंगे तो किसी दिन हम ही को जो है लाठी लेके सब पीट देंगे, हड्डी पसली सब एक कर देंगे। चलते हैं, अब दिल्ली चल के कोई उपाय सोचते हैं और कुछ ऐसा ही कुछ प्लान करते हैं। हाँ, अब इसके अलावा तुम्हारे पास चारा ही क्या बचा है। और मैंने पहले ही कहा था कि बंदरों की तरह से बहुत उछल कूद मत बताओ। जो एक राजनीति का पैटर्न है और एक प्रक्रिया है, उसको लेकर के चलोगे तो सफल रहोगे। नहीं तो तुम्हारा दिल्ली, पंजाब, चाहे जो भी राज्यों में सरकार बनाओगे, वो श्रीलंका जैसी स्थिति हो जाएगी फ्री के चक्कर में। इसलिए फ्री का वादा कम करो और देश और लोगों के हित को ध्यान में रख कर के काम करो। हमारी यही शुभकामना है तुम्हारे लिए। ठीक है दादाजी, राम राम। अब चल रहा हूँ दिल्ली, देखता हूँ। अच्छा, राम राम। चलो फिर कभी मुलाकात होगी। राम राम दादाजी, चलता हूँ।